तो गाइस क्या आप सुन सकते हो दुनिया की सबसे मोस्ट अनोइंग साउंड। तो सबसे पहले आती है अपने चबाने की साउंड। ये गाय की तरह कौन चबा रहा है ये? बस करो इसको यार। अरे नहीं, नॉट द स्नोरिंग यार। कान के अंदर बज रही है यार ये। आईफोन की अलार्म की ट्यून कितनी अनोइंग है, स्पेशली सुबह जब 6 बजे बजती है ना तो मेरा मन करता है कि मैं आईफोन तोड़ दूं। नो बच्चों, यार बच्चों की रोने की आवाज बस तो नहीं है। और अभी आते फाइनल वाली साउंड। क्या आप रेडी हो? तो अगर आप रेडी हो तो हिट दैट सब्सक्राइब बटन, क्योंकि ये बहुत ज्यादा अनोइंग होने वाली है। ओह माय गॉड भाई, ऐसा मेरे को क्यों लग रहा है कि मेरी दांतों के ऊपर कुछ ना कुछ हो रहा है। बंद करो इसको।